एक कौवे और तोते ने मिलकर होटल खोला। कौवा सब कुछ जला देता, काला तौस, काली अंडियां और काला सौंप। तोता ग्राहकों को खुश आमदीद कहता, जले हुए खानों का लुत्फ उठाएं। एक दिन बलि आई और बोली, कुछ ताज़ा है? तोता बोला, बस आपकी किस्मत। कौवा बोला, आज का स्पेशल खफिया का रेसिपी। बलि खाली पेट वापस चली गई। होटल को खाने में सिफर और मिजाह में 5 सितारे मिले। कम इज़ कम मशहूर तो हो गए।